ये विद्या मंदिर कंप्यूटर इंस्टीट्यूट में टाइपिंग का टेस्ट चल रहा है। आज देखते हैं कि किसका कितना स्पीड है। देखिए सब लोग अपने लगन से कर रहे हैं। देखते हैं, टाइम ओवर होने वाला है। ये टाइम ओवर, आप एंटर कीजिए। देखिए आपका स्पीड कितना है। आपका 100% एक्यूरेसी है और 12 का स्पीड गया है, यानी 22 नंबर आपका है लेसन। और आपका कितना है, एंटर कीजिए। आपका 63 का एक्यूरेसी है, यानी आपने टोटल गलत किया है 8 वर्ड। 7 का स्पीड है, ये मायने नहीं रखता है 7 का स्पीड। और आपका 50 का है, ठीक है। देखते हैं सबसे ज़्यादा किसका स्पीड है। इनका कितना स्पीड है, 83 का स्पीड है। क्या नाम है आपका? 83 का स्पीड एक्यूरेसी है और 10 का स्पीड है। क्या नाम है? नितेश यादव। नितेश। आपका क्या नाम है? अश्वनी। ये अश्वनी है। अश्वनी का स्पीड है कितना? 57। और ये हैं, आपका नाम क्या है? वो जितेंद्र का 66 का एक्यूरेसी है और 4 का स्पीड है। और आपका नाम क्या है? वो हाँ, पंकज का 92% एक्यूरेसी और 13 का स्पीड है। आज ये सब लोग नेट पे चढ़ने वाले हैं, देखते हैं, ठीक है। इनका है 92% एक्यूरेसी और 13 का स्पीड है, यानी 22 नंबर लेसन है, ठीक है। यहाँ पे 100% एक्यूरेसी है, यानी एक्यूरेसी मायने रखता है और 13 का स्पीड है, ठीक है। फिर यहाँ पे आप प्रिया का 88% स्पीड है, एक्यूरेसी है और 15 का स्पीड है, गुड, ठीक है। इनका देखते हैं। लक्ष्मी का 92% एक्यूरेसी और 12 का स्पीड है। फिर यहाँ पे हम देखते हैं 84 नाहिद का 84 जो है कि एक्यूरेसी और 11 का स्पीड है। और 66 विद्योत्मा का है और 6 का स्पीड है। प्रिया का 70 का स्पीड है, 17 और 89% एक्यूरेसी। और ये जो है आपका नीतू कनौजिया, इनका 75 का स्पीड है। यानी टोटल मिला के सबसे बढ़िया अगर स्पीड में गया है तो प्रिया का गया है, ठीक है। और एक्यूरेसी में रूबी का गया है, ठीक है।